गेहूँ सबन के कम नहीं कर रहा है, बहुत कम नहीं कर रहा। यहाँ पे फोरमैन सही कह रहे हैं। बारे ना, कौन से वाले? प्रतापपुर बारे हाँ कहते यार दिन भर तेरे खेत किनारे हो तो मैं काट जाता हूँ, और रास्ता में है ना वो पड़ जाता अंदर। अंदर का, अब अंदर जाएगी तो सबसे पहले रास्ते किनारे को काटेगी। तो सब काट के भाग गया, कहीं यार दिन भर तेरे किनारे हो तो मैं काट जाता हूँ। सही कह रहा है। ऐसी चौकाते चीज़ें तेरे किनारे हो तो मैं जब भी चाहे जब कटवा लूँ। रास्ता किनारे वाले के खेत की तो कोई आफत ना है, कोई आफत ना। वो तो जिन कब जा रहा हूँ और ये वो पार नदी को पानी नहीं तो 7-8 बीघा है वो नर्सरी किनारे। अच्छा, वो जाएगी खेत है खेत, खेत है खेत जाने नदिया में रास्ता ना। हाँ